होके कुरान की अजमत को तो आज अंधेरों में गुम हो गया, लौट आ रोशनी की तरफ, रास्ता तुझको मिल जाएगा। लौट आ रोशनी की तरफ, रास्ता तुझको मिल जाएगा। मान अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المهلكات ثلاث ايجاب المرء بنفسه وشح مطاع وهوى متبع رواه البزار في مسنده امام البزار رحمه الله مسند البزار کے اندر یہ روایت اسی طرح لایا راوی حضرت عبداللہ ابن عباس ہے روایت صحیح ہے حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہلاک کرنے والی انسان کو تین چیزیں ہیں اگر تین چیزیں انسان میں آ جائیں آدمی ہلاک ہو جائے گا کیا ایجاب المرء بنفسه اپنے آپ کو سب کچھ سمجھنا ایجاب المرء بنفسه میں امچو دیگرے رے میں ہی سب کچھ بولوں ایجاب المرء اہنکار جس کو اہنکار تاج تعارف نہیں جس کے علم و فضل کا ڈنکا ہر سو ہے شیخ کے اندر بڑی خوبیاں ہیں شیخ ایک بہترین مقرر کے ساتھ ساتھ ایک اچھے قلمکار بھی ہیں میری مراد مفسر قرآن حافظ جلال الدین قاسمی حفظہ اللہ سے ہے جو مالے گاؤں سے تشریف لائے ہیں شیخ کو میں دعوت خطاب دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے پرمغز خطاب سے ہم سامعین کو مستفید کریں وہ آئے گھر میں ہمارے خدا کی قدرت ہے وہ آئے گھر میں ہمارے خدا کی قدرت ہے کبھی ہم ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھتے ہیں آ جاؤ مسکراتے ہوئے جانے گلستہ آ جاؤ مسکراتے ہوئے جانے گلستہ میرے چمن کا جشن میرے چمن کا جشن بہارا تمہی سے ہے مائک پر شیخ جلال الدین قاسمی حفظہ اللہ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله الضلاله في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون محترم صدر الجلسة حضرات علماء الكرام محترم بزرگو نوجوان بھائی پیارے بچے خواتین اسلام انسان شعور کی دہلیز پر قدم رکھتا ہے تو سب سے پہلا سوال اس کے سامنے یہ آتا ہے کہ میں کون ہوں اور کہاں سے آیا ہوں اگر کوئی یہ کہے کہ میں خود بخود ہو گیا ہوں تو یہ ایک نانسنس ہے ایک بیہودہ بات اقبال جیسے فلسفی نے کہا ہیچ چیزیں خود بخود چیزیں نشد ہیچ چیزیں خود بخود چیزیں نشد
हेच आहन खंजरे तेघे नशुर। दाए कोई भी चीज खुद बखुद कोई चीज नहीं बनती जी, कोई चीज खुद बखुद कोई चीज नहीं बनती। हेच आहन खंजरे तेगे नशुद, कोई भी लोहा खुद बखुद खंजर या तलवार नहीं बन जाता, तो बनाने वाला होना चाहिए जी। अब इस सवाल का जवाब साइंस नहीं दे पाती, न इस सवाल का जवाब किसी सियासतदान के पास है और न किसी साइंसदान के पास। बाज लोग कहते हैं कि स्टीफन हॉकिंग, उसकी मैंने बुक पढ़ी है अ ब्रीफ हिस्टोरी ऑफ टाइम, तो जिंदगी भर वो ब्लैक होल के नजरिए पर रिसर्च करता रहा। ज्यादा से ज्यादा उसके बारे में कहा जाता है कि उसने एक पार्टिकल का पता लगा लिया जिसको गॉड पार्टिकल कहता है, कि यहां तक मैं पहुंचा लेकिन इसको किसने बनाया है समझ में नहीं आता, ये उसका नाम उसने गॉड पार्टिकल रखा, अल्लाह ने इसको बनाया। बकिया वो भी मुजब्जब ही था, अल्लाह है कि नहीं है, अल्लाह है कि नहीं है। इतने बड़े बड़े लोग कैसे सीधे रास्ते से हट जाते हैं, इतना बड़ा दिमाग अल्लाह उन्हें अता करता है, इतनी बड़ी नेमत उन्हें देता है, लेकिन अपने इस दिमाग से कायनात की बहुत सारी गिरहें तो खोल देते हैं लेकिन अल्लाह इन्हें नहीं मिलता। कितने बदनसीब होते हैं लोग। सवाल का जवाब बड़े सीधे साधे अंदाज में कुरान हकीम देता है। हम बताते हैं ना, तुम्हारे इस खलजान का जवाब, तुम्हारे इस सवाल का जवाब हमारे पास है। क्या? हमने तुमको बनाया। उमा खलकतुल जिन्न वल इंस, मैंने जिन्नों को और इंसानों को, अरे तुम तो क्या एक ऐसी मखलूक है जो लैब में साबित नहीं होती, जिसको जिन्न कहते हैं उसको भी हमने बनाया। और तुम्हारा मकसद हयात क्या है? मेरी इबादत जी। और जितनी भी किताबें हैं जिनको मजहबी किताब कहा जाता है, अगरचे उनमें तहरीफात हो चुकी हैं, लेकिन वो किताबें कहीं ना कहीं हकीकत को इस तरह उजागर कर देती हैं कि आदमी हैरान रह जाता है, जैसे अंधेरे में एक किरण निकल पड़े। इस तरीके से उन किताबों में जिन्हें मजहबी किताब कहा जाता है, ये रोशनी कहीं साफ तौर पर और कहीं मुबहम तौर पर नजर आती है। कुरान हकीम ने जब ये कहा कि मैंने तुमको पैदा किया है, तो पैदा करने वाला ही इबादत के लायक होता है, ये तय है। जो पैदा न करे वो इबादत के लायक नहीं होता। अल्लाह ने फरमाया या अय्युहन्नास उबुदु रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ए इंसानो, तुमको अल्लाह ने पैदा किया है, तो जब उसने तुमको पैदा किया वो तुम्हारा रब है, खालिक है, इबादत के लायक हो। ऐसा कैसे हो सकता है कि पैदा कोई करे इबादत के लायक कोई हो? गीता का एक श्लोक है, पढ़ देता हूं। अहम सर्वस्य प्रभवः मत्तः सर्वं प्रवर्तते इति मत्तो भजन्ते माम बुधा भाव समन्विता। अहम अहम माने मैं, अहम माम मा मया महम मे मत मम मे मई, फिर आगे तीन तीन हालत है। तो अब अहम माने मैं और माम माने मुझको, एक ऑब्जेक्टिव केस है एक सब्जेक्टिव केस है। मैं अहम सर्वस्य प्रभाव, तमाम चीजों का प्रभाव कहते हैं बाई से तखलीक यानी रीजन ऑफ क्रिएशन। मैंने ही तमाम चीजें पैदा की हैं, मैं ही रीजन हूं, मुझसे ही तमाम चीजों की। अच्छा, मत्तस मत्तस माने मुझसे ही, सर्वम सारी चीजें, एवरीथिंग एवरीवन। मत्तस सर्वम प्रवर्तते, प्रवर्त का मतलब होता आगाज इब्तिदा शुरुआत, तो मत्तस मुझी से सर्वम सारी चीजें प्रवर्तते शुरू होती है, मुझी से सारी चीजें शुरू होती है। ये देखिए गीता का साफ श्लोक है, इसमें किसी आचार्य किसी पंडित की ताबील नहीं चलेगी, इसलिए पूरा तर्जमा मैंने ग्रामेटिकल किया, इसलिए मैं खुद ग्रामर का तालिबे हूं, संस्कृत ग्रामर का, जो दुनिया की टफेस्ट लैंग्वेज है।
उसकी जबान तो छोड़िए, वो तो आसान है, ग्रामर इतना ही मुश्किल है जी। तो अहम सर्वस्व अस से लगा देते हैं, जैसे इंग्लिश में होता है ना एस लगाकर अपोस्ट्रोफी लगाते हैं तो का तर्जमा होता है, जैसे जैद बुक, जैद की किताब तो अस से लगता है, जैसे सह तौते तम तौतान तेन ताभ्याम तय तस्मे ताभ्याम तय तस्मा ताभ तस तय तो शब्द तस्मा उसका अस से लगे ना ताके सामने। तो अहम सर्वस्व तमाम चीजों का जी प्रभाव, मैं बाई से तकलीफ हूं, मैंने खल्क किया है, और मत सर्वम प्रवर्तते मुझसे सारी चीजों का, मुझसे ही सारी चीजों का आगाज होता है। अच्छा इसको अगर कोई मान ले तो बोले अकलमंद है वो। इति मत्ता ऐसा मत्ता कत्ता कत्ता पर रहते इसको बोलते हैं, हित्ता छोड़कर जित्ता जीतकर जी, इसी तरीके से मत्ता मानकर इसको कत्ता प्रत्यय बोलते, प्रत्यय जानते हैं लाहे को बोलते और स्वाभाविक को क्या बोलते हैं उसको उपसर्ग बोलते हैं, उपसर्ग कुल 22 है संस्कृत में जी। प्रति पर पर अपसम अनुओ निस्निर दुस्दुर वियानी अधि अपियति सु अभी उत्पर्यु 22 है, हमारे बच्चों को बताया जाता है नर्सरी में सब याद है उनको जी। तो अहम सर्वस्व प्रभाव, मैं ही तमाम चीजों का बाई से तखलीक हूं और मुझी से सारी चीजें पैदा होती हैं, शुरू होती हैं। इति मत्ता ये मानकर भजन्ते माम मेरी इबादत करते हैं बुधा अकलमंद लोग, भाव समन्विता इखलास के साथ, भाव समन्वित समित माने मिला मिला हुआ, तो इखलास के साथ मेरी इबादत करते हैं अकलमंद लोग, अकलमंद लोग जिनके पास अक्ल होती है, पता ये चला जो अल्लाह के अलावा खालिक के अलावा किसी की इबादत करे वो बुद्ध नहीं होता, अकलमंद नहीं होता, बेवकूफ होता है, सब वो मूड हो रहा है, मूड बेवकूफ होता है जी। बोलो कुरान एक में क्या गया। अच्छा बाज़ लोग कहते हैं कि कणकड़ में, अच्छा कणकड़ में कैसे, ये सब शरे है, टीका है, ग्रामर साथ नहीं देता। आइए देखिए, मया ततमिदं सर्वं जगद व्यक्त मूर्तिना मत्स्थानि सर्वभूतानि न चाहं तेषव अवस्थितः। अब देखिए, मया मेरे द्वारा, मया माने मेरे जरिए, मेरे द्वारा ततम इदं सर्वं, ये सारी चीजें घिरी हुई हैं, मोहित हूं मैं, विपुलिशाही मोहित, ततम का मतलब एक बच्चा भी बताया, देखा तत कहते हैं जो चीज घेरने वाली हो, मोहित को बोलते हैं, मया मेरे द्वारा ततम इदम, इदम माने ये, अयम ये पुल्लिंग है, इयम ये स्त्रीलिंग है, और इदम ये नपुंसक है जी। तो इदम कायनात के लिए नपुंसक है, तो मया ततम इदम सर्वम जगत व्यक्त मूर्तिना, और मैं अव्यक्त हूं, व्यक्ति किसको बोलते हैं, व्यक्ति माने जो दिखाई दे उसको कहते हैं व्यक्त, और अव्यक्त किसको, जो अनसीन हो, जो दिखाई ना दे, ला तुद्रिकुल अब्सार, से आंखें नहीं देख सकती। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला ने की रिवायत ले लेते हैं, रिवायत रिवायत इस तरह, मान आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा قالت من حدثك ان محمدا را ربه فقد كذب وهو يقول لا تدركه الابصار ومن حدثك انه يعلم الغيب فقد كذب وهو يقول لا يعلم الغيب الا الله رواه البخاري في كتاب التوحيد। حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ اس حدیث کو ایسے کتاب التوحید کے اندر لایا، راویہ حضرت عائشہ ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں تم سے کوئی یہ کہے کہ نبی نے اپنی آنکھوں سے اللہ کو دیکھا جھوٹ بولتا ہے، اس لیے کہ قرآن کہتا ہے لا تدرک الابصار، آنکھیں اس کا ادراک نہیں کر سکتی، اور جو کوئی کہے کہ نبی کو غیب کا علم تھا جھوٹ بولتا ہے وہ، اس لیے کہ اللہ نے فرمایا لا يعلم الغيب الا الله، اللہ کے علاوہ کسی کو غیب کا علم نہیں جی۔ یہاں دیکھیے اللہ کو مرنے سے پہلے جنت میں جانے سے پہلے، مرنے سے پہلے کوئی نہیں دیکھ سکتا، موسیٰ نے مطالبہ کیا تھا کہ اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا، کہ نہیں دیکھ سکتا تھا، آنکھوں میں وہ چیز ہی نہیں ہے، وہ قوت ہی نہیں ہے جو میرا دیدار کر سکے، میری تجلی کتاب لا سکے جی۔ تو میا تتمیدم سروم، میں محیط ہوں، اور آپ کو معلوم ہے کہ محاط جو ہوتا ہے محیط کے اندر رہتا ہے، اب محیط محاط پہ کیسے آ جائے گا، پھر محاط کیسے محیط کیسے رہ جائے گا، ارے بھائی This is the handkerchief. You see? देखा। देखा। अब ये हाथ मेरा इसके अंदर है, अब ये जो handkerchief है मेरा, ये मोहित है, घेरे हुए, अब ये हाथ मोहात है, अब ये अगर मोहात में आ जाए तो ये मोहित कह रहे, ये ततम कैसे हुआ, तत कैसे हुआ ये, और कहा गया अव्यक्त हूं मैं, दिखाई नहीं देता, दिखाई मूर्ति कैसे बनी फिर जो चीज दिखाई नहीं देती, अरे जिस चीज को आपने देखा ही नहीं
अब ताजमहल को आपने देखा ही नहीं, अब आप तस्वीर बना रहे कुर्सी की और बोले ये ताजमहल है। इट्स रॉन्ग, नॉनसेंस। कैसे आपने देखा नहीं, आप कुर्सी बना करके बताएंगे ताजमहल है, इसलिए कि आपने ताजमहल देखा नहीं। तो मया ततम इदम सर्वम, मेरे द्वारा ये सर्वम जगत, पूरी की पूरी दुनिया, पूरा आलम ततम है, घिरा हुआ है। अच्छा, मैं अव्यक्त हूं। मूर्ति ना माने शख्सियत, मूर्ति माने शख्सियत, मैं अव्यक्त मूर्ति हूं, मैं अव्यक्त शख्सियत हूं। और हदीस में शख्स का इतलाक नबी करीम अल्लाह तबारक तआला के ऊपर सही है, ला शख्स अहब्बु, यानी शख्स कहा जा सकता है अल्लाह को। जी, मैंने अकीदे किताब तजवीसुल अकाइद के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह इन तमाम चीजों अल्लाह के लिए हक साबित है, कमर साबित है, कंठ साबित है, सारी चीजें मैंने लिखी है, तो उसके अंदर ये भी है। तो अव्यक्त मूर्ति ना, मैं अव्यक्त अनसीन, गैर मरई, जो दिखाई नहीं देता वो शख्सियत हूं। अच्छा, मत्स्थानि सर्वभूतानि भूतम भूते भूतानि वाहिद तस्निया जमा पुष्पम पुष्पे पुष्पानि, एक फूल दो फूल कई फूल। तो मत्स्थानि सर्वभूतानि, मत माने मुझसे, मुझसे है तमाम चीजें। अच्छा, ये दुनिया की अजीबोगरीब जुबान है। हम जब उर्दू बोलते तो कहते हैं फल और फूल, यानी दो चीजों के दरमियान और को लाते हैं। इंग्लिश में कहते हैं के फ्रूट, फूल और फल, फ्रूट एंड फ्लावर, बीच में एंड लाते हैं ना, फ्रूट एंड फ्लावर। ये दुनिया की वाइज जबान है, एंड बाद में आता है, पुष्पम फलम च, फूल और फल एंड बाद में आता है। अजीबोगरीब जुबान नहीं है। तो कहते हैं मत्स्थानि सर्वभूतानि न चाहम, चा, चा अहम है असल में, इसमें पाणिनी सूत्र अका सवर्ण दीर्घ आ प्लस आ इक्वल टू आ। तो नचा तेषु अवस्थितः, तेषु उनमें मैं स्थित नहीं हूं, मुझसे सारी चीजें हैं, मैं उनमें से एक में भी स्थित नहीं हूं। कैसे मानते कणकण में, कणकण में कहां है वो, तो अर्श पर स्थित है कणकण में। ये ग्रामेटिकली तर्जुमा है, कोई भी संस्कृत का जानने वाला इसके अलावा कोई तर्जुमा नहीं कर सकता, अगर करता है तो गलत है वो। जी, तीन चीजें मालूम हुई, मोहित है अल्लाह, हर चीज को घेरे हुए, और दूसरी चीज अव्यक्त है, वो दिखाई नहीं देता, और तीसरे सारी चीजें उससे हैं, वो उनमें से किसी चीज में नहीं है। चलिए एक श्लोक और पढ़ लेते हैं। अवजानन्ति माम मूढ़ाः मानुषीं तनुमाश्रितं परम भावम अजानन्तः मम भूत महेश्वरम। जी, महेश का मतलब समझते हैं, महा माने बड़ा, ईश माने कुदरत, अल कादिर के माने में अजीमुल कुदरत, बड़ी ताकत वाला, बड़ी कुव्वत वाला ईश, और ईश का मतलब होता है कुव्वत, कुदरत, और वर माने वाला ईश्वर, अल कादिर। जी, तो अवजानन्ति माम मूढ़ाः, जानते हैं मुझको, माम माने मुझको, क्या जानते हैं, मूढ़ा बेवकूफ लोग, बेवकूफ क्या जानते हैं, मानुषीं तनुमाश्रितम, कि मैं किसी इंसान के जिस्म में आश्रित होता हूँ, हलूल करता हूँ, हलूल के अकीदे का रद्द किया गया। ये तो ग्रामर है, ये ग्रामर ना जानने की वजह से ये लोग अपनी अपनी बातें कह गए हैं सब। ये टीका के अंदर, शरह के अंदर है, इसका अनुवाद अगर इस तरीके के अलावा किया जाए सही नहीं है वो। जी, इसलिए कि मैं बेसिकली ग्रामर का तालिबे इल्म हूँ। अवजानन्ति माम, मुझे जानते हैं बेवकूफ लोग कि मैं इंसानों में आश्रित होता हूँ, तनु माने बदन, मानुष माने आदमी, आदमी के बदन में आश्रित होता हूं। ये गलत है, ये बेवकूफ लोग मानते हैं। जी, कितनी अजीब बात कही, कहते हैं हर इंसान में है, कुत्ते में है, सुअर में है, बिल्ली में है, कैसे कैसे मुमकिन है। और एक बात और, बास लोग कहते हैं कि इंसान ने दुनिया में जो कर्म किए हैं अच्छे बुरे, इसी एतबार से इसी दुनिया ही में उसको स्वर्ग और नर्क मिलता है। गलत है ये। जी, चलिए एक श्लोक का तज्जिया कर लेते हैं, इल्मी तज्जिया, और वो भी ग्रामेटिकली पढ़ते। हतोवा प्राप्स्यसि स्वर्गम जित्वा वा भोक्षसे महीम तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कीर्तनिश्चय। इस तरह पढ़ने के लिए भी मुसीबत है। जी, एक दफा फिर पढ़ता हूं। हतोवा प्राप्स्यसि स्वर्गम जित्वा वा भोक्षसे महीम तस्मादुत्तिष्ठ कौन्तेय युद्धाय कीर्तनिश्चयः। कहते हैं हतः माने मारा हुआ, हतः हतः हतम, यह अक् प्रत्यय, मारा हुआ, मारा हुआ, मारा हुआ,
मैस्कुलिन फेमिनिन न्यूटर, तो मारा हुआ और उसके बाद ओ कैसे हुआ, हशीशा कायदा है वो, यो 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 हो गया हतो, ऐसा हुआ ये हशीशा कायदा इसमें, तो हतो वा, वा मन या, तो हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गम, अगर तू मारा गया तो स्वर्ग पाएगा। अच्छा, जित्वा वा भोक्षसे महीम, और जित्वा जी कर, अभी मैंने बताया कत्तो प्रत्यय है, जी कर भोक्ष से फायदा उठाएगा तू, भोक्ष करेगा महीम इसका जमीन का, मही अगर उसको हरस्व पढ़िए दीर्घ पढ़िए, मही पढ़िए मही पढ़िए, दोनों में जमीन। अब देखिए यहाँ हता के मुकाबले में जित्वा लाया गया है, यानी मौत के मुकाबले में जिंदगी और स्वर्ग के मुकाबले में जमीन। अब जाहिर है कि यहाँ तकाबुल है, हता मरा हुआ मारा हुआ, और जित्वा जी कर मौत के मुकाबले में हयात, जो हयात है वो मौत नहीं, जो मौत है वो हयात नहीं, स्वर्ग स्वर्ग पाएगा मर कर। अच्छा, जी कर महीन, जो जमीन है वो स्वर्ग नहीं, जो स्वर्ग है वो जमीन नहीं। साफ साफ श्लोक कहता है कि स्वर्ग इस जमीन से बाहर है। कैसे आदमी यहाँ कुछ बन करके जमीन जमीन के अंदर आकर के जमीन की चीजें भोक्ष करेगा, तो गलत हो गया ना। हतोवा प्राप्स्यसि स्वर्गम जित्वावा भोक्षसे महीम। तो अभी किसी ने एतराज किया है कि अल्लाह हूरों का तस्करा करके कुरान हकीम में मुसलमानों को लालच देता है कि सबको मारो, ऐसा बोलता है, ऐसा बोलते हैं सबको मारो, जन्नत का वादा करता है वो, जन्नत में स्त्रियां होंगी, जन्नत में हूरे होंगी। अरे यहाँ कृष्ण जी क्या कर रहे हैं अर्जुन के साथ, ये तो कह रहे हैं। अब देखो, हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गम जित्वा वा भोक्षसे महीम। शस्य जानते कैसे होता है, जैसे भवति भवता भवन्ति भवसि भवता भवत भवामि भवाम भव, जानते हैं ये ग्रामर जाने के लिए, जीनियस प्लस जीनियस प्लस स्टूडियस इज इक्वल टू संस्कृत लर्नर, वरना करीब न जाए जी, बहुत ही मुश्किल है, जीनियस प्लस जीनियस प्लस स्टूडियस इज इक्वल टू संस्कृत लर्नर जी। तो अब देखिए, अब कहते हैं कि मर गया अगर तू तो जन्नत मिलने वाली है, हतो वा प्राप्स्यसि स्वर्गम। अच्छा, और स्वर्ग कहां है, महीम में नहीं है, या दुनिया में नहीं है, बल्कि अगर मौत के मुकाबले में हयात है, जो हयात है वो मौत नहीं, जो मौत है वो हयात है, हयात नहीं तो स्वर्ग के मुकाबले में मही है, जो स्वर्ग है वो मही नहीं, जो मही है वो स्वर्ग नहीं, इसका मतलब स्वर्ग इस कायनात से बाहर है, इस दुनिया से बाहर है। अच्छा, तस्मात इसलिए, इसलिए देयरफॉर तस्मा उत्तिष्ठ खड़ा हो जा, कौन थे कुंती के पुत्र, मालूम है आपको, ये पांडव की जो दो बीवियां थी माद्री और कुंती, कुंती से तीन है, अर्जुन युधिष्ठिर, अपने अर्जुन युधिष्ठिर और एक साहब और हैं, और माद्री से दो है नकुल और सहदेव, तो अब कुंती के पुत्र ही है, बीवी से है वो, तो ऐ कुंती के पुत्र तू खड़ा हो जा, युद्धाय युद्ध करने के लिए, ये याय जब लगता है ना याय, तो लिए का माना देता है। आपको बोलूं के एक लफ्ज की तकरीबन 62 हालतें होती हैं, अब कितना जीनियस होना, एक लफ्ज की 62 हालतें होती, 64 हालतें होती हैं। अब युद्ध है जैसे कहा जाता है, चलिए राम का नाम लिया जाता है तो भाई चलिए गर्दानी कर देते उन्हीं के नाम से, राम रामो रामा रामम रामो रामा रामे रामाभ्याम रामाय रामाय रामाभ्याम रामे रामात रामाभ्याम रामे रामस रामयो रामा राम रामे रामयो रामेशु, कितनी हालत हो गई एक लफ्ज की। तो रामा राम के लिए बसों पर लिखा रहता सर्वजन हिताय, याय लगा तो लिए, सर्वजन हिताय तमाम लोगों के हित के लिए, फायदे के लिए जी। तो युद्धाय युद्ध के लिए उत्तिष्ठ खड़ा हो जा ए कुंती पुत्र, कितनी शयः मजबूत अज्म करके। अब देखो यहां पर कृष्ण जी अर्जुन से क्या कह रहे, अगर मर गया तो स्वर्ग पाएगा और अगर जिंदा रहा तो जमीन की नेमतें भोक्ष करेगा, ये क्या है, लालच नहीं है। अरे भाई कुरान पर एतराज करने से पहले तो इसी श्लोक को देख लेते हैं, यहाँ भी तो कृष्ण जी उनको लालच ही दे रहे हैं ना, मर गया तो जन्नत में जाएगा स्वर्ग प्राप्त करेगा और जिया तो जमीन की जो है नेमतें उससे तो लुत्फ़अंदोज़ होगा बहरावर होगा जी, ये मतलब कहते हैं ये कुरान हकीम जात बात की बात कर रहा है, कहते हैं कुछ आयतों को कॉन्टेक्स्ट से काट करके ये साबित किया जाता है और नफरत फैलाई जाती है कि कुरान हकीम जात बात की बात करता है, कहता है कि जहाँ पाओ जो इनको मार दो। एक उसूल बता रहा हूं, कुरान हकीम में जहां जहां लड़ाई की बात है तीन चीजों में सारी चीजें आएंगी। एक तो कुरान हकीम वहां लड़ने की इजाजत देता है, इजाजत है जब जुल्म किया जाए, कैसे अल्लाह ने फरमाया उज़िन लिल्लज़ीन युक़ातलून बिअन्नहुम ज़ुलिमू, बी बेसबबिया, उज़िन लिल्लज़ीन, इजाजत दी गई उन लोगों के लिए
लड़ने की, जिन पर जुल्म किया गया, बेअन्नहुम जुलिमू, क्योंकि उनके ऊपर जुल्म किया गया। क्या वइन्नहुम अला नसरिहिम लकदीर अल्लज़ीन उखरिजू मिन दियारिहिम, कोई आए तुमको तुम्हारे घर से निकालने लगे, तुम्हारे माल पर कब्जा करने लगे, तो एक हालत यह है कि आप लड़ सकते हैं, आपको लड़ने की इजाजत है। उज़ीन लिल्लज़ीन युक़ातलून बिअन्नहुम ज़ुलिमू وَإِنَّهُمْ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ وَإِنَّهُ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ الَّذِينَ أُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ घर से ए, निकल जाओ, तुम्हारे घर से, घर मेरा है, अब लड़ सकते हैं। एक दूसरे दूसरी जगह पर है, وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ الَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ أَهْلُهَا। अरे क्या हो गया है तुम्हें कि तुम लड़ते नहीं हो, जबकि कमजोरों का हाल कितना बुरा है, बच्चे चीख रहे हैं, औरतें चीख रही हैं, विल्दान निसा मुस्तज़ाफीन कमजोर लोग, उनके ऊपर जुल्म किया जा रहा है और वो अल्लाह से दुआ कर रहे हैं, अल्लाह इस जालिम बस्ती से हमें निकाल दे, करियत इस वाले में आलवा। तो जब तुम्हारे ऊपर जुल्म हो तो लड़ सकते हो, और दूसरों के ऊपर जुल्म हो तो लड़ सकते हो, ये दूसरी हालत है। और तीसरी कुरान हकीम बता रहा है, वही नकसु मिम्बादी ऐमानिहिम मिम्बादी अहदिहिम वतानु फी दीनिकुम वतानु, अगर कोई अहद है तुम्हारे और किसी के दरमियान, तो अगर वो अहद को तोड़ दे तब तुम्हें तलवार उठाने की इजाजत है। अब इन तीन हालतों के अलावा किसी भी हालत में किसी से जंग जायज नहीं है, और कहीं से भी कोई तावील करता है कि जहां पाओ इनको कत्ल कर दो, ये गलत है, कॉन्टेक्स्ट से काट करके है। अब ये कह कहते हैं वक्त, अरे भाई शर्त को जिक्र नहीं करते, जजा को डायरेक्ट जिक्र कर देते तो कॉन्टेक्स्ट से बाहर ही है ना। फैदन सलखल अशहुरुल हुरुम, जब हराम के महीने खत्म हो जाए तब, अब देखिए शर्त को खत्म कर दिया गया, जजा को ले लिया गया, कॉन्टेक्स्ट से काट करके बात कही गई है। अल्लाहु अकबर, इसका मतलब यह हुआ कि सारी चीजें जहां लड़ने की बात आई है, इन तीन चीजों में से किसी एक शिर्क के अंदर दाखिल हो गए, वरना ये जायज नहीं है कि किसी को, किसी बेगुनाह को मारते फिरो। और क्यों, इसकी दलील मौजूद है उसी आयत के बाद, जिसको कॉन्टेक्स्ट से काट करके पेश किया गया, उसी आयत के फौरन बाद, वइन अहदुम मिनल मुशरिकीन इस्तजारक फअजिरहु हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह थुम्मा अबलिगहु मा मना। अल्लाहू अकबर, क्या कहा जा रहा है कि इफ वन अमंगस्ट द पेगन्स आस्क यू फॉर असाइलम, Grant it to him. That maybe, शायद hear the word of Allah. अल्लाह की बात सुने, अल्लाह का कलाम सुने, इस वक्त कलाम अल्लाह। Then, फिर escort him to where he will be secure. फिर उसे वहां पहुंचा दो जहां वो महफूज रहे। अल्लाह, देखिए फसाद के मौके पर कोई गैर मुस्लिम अगर आपसे पनाह तलब करके, ग्रांटेड टू हिम, उसे ये पनाह दे दो और उसे अपने पास रखो, कलामुल्लाह सुने वो, और उसके बाद उसे जहां अमन की जगह वहां पहुंचा दो। ये उस आयत के बाद है जिससे ये इस्तिदलाल किया जाता है। अगर मारने का हुक्म होता तो इसको भी मार दिया जाता, इसको पनाह क्यों दी जाती है। अल्लाह, ये बात है। तो बात को कॉन्टेक्स्ट से काट कर पेश किया, और कोई भी धर्म और कोई भी मजहब, अगर उसे हम मजहबी किताब कहते हैं, आप गौर से देखिए तो किसी किताब के अंदर बिला वजह किसी को मारने से रोका गया है। रहम, ये जानते हैं ये सबसे आला सिफत है, आला सिफत है, इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अंदर इसी सिफत को पहले जिक्र फरमाया है, जानते हैं। और हदीस जरीर इब्ने अब्दुल्लाह, जिसे इमाम बुखारी किताब तौहीद के अंदर लाए हैं, हदीस इस तरह, वान जरीर बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرحم الله من لا يرحم الناس, رواه البخاري في كتاب التوحيد। حضرت جرير بن عبد الله فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا, لا يرحم الناس, دیکھو جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا لا يرحم الله, اللہ اس پر رحم نہیں کرتا, دیکھو لوگ ہیں, لوگ یعنی مسلمان نہیں ہے خالی, جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ اس پر رحم نہیں کرتا, دیکھو الناس ہے, دا پیپل, تو پیپل میں سب آگئے, مسلم اور غیر مسلم سب آگئے, بلا وجہ کسی کو مار نہیں سکتے آپ, دیکھیں حدیث بھی بتا رہی ہے, لا يرحم الناس من لا, جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ اس کو رحم نہیں کرتا, تو رحم اعلی ہے, اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے
हमेशा अर-रहमान के साथ एक और सिफत बढ़ा दी, अर-रहीम। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमान। कुछ लोग एतराज करते हैं, आइए उस एतराज का जवाब ले लेते हैं कि अगर अल्लाह रहमान और रहीम है तुम उसी रहमान और रहीम को मान करके लोगों को कत्ल करते हो, तो कैसे? तीन जगहों पर लड़ाई का हुक्म दिया गया था, चौथी जगह पर नहीं। कहीं भी आप बोलेंगे तो इन तीन शिपों में से किसी एक शिप के अंदर बात आ जाएगी, नहीं तो कॉन्टेक्स्ट कटी हुई। जी तो अगर रहमान है वो, रहम करने वाला है, तो ये जानवरों को मारने का हुक्म क्यों देता है कि भाई जानवरों को काट करके खा जाओ? इसका मैं जवाब देता हूं। पहला जवाब ये, अल्लाह ने फरमाया तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, बाबरकत वो ज़ात जिसके हाथ में बादशाह है। अभी मालिक है पूरी कायनात का, बादशाह है। अब वो बोलता है ये चीज खा सकता, आपको बोल रहा है ये चीज खा सकता, ये चीज पी सकते, बराबर ये चीज पी सकते। अब आपको इख्तियार है, चाहे आप पिए या ना पिए आपको इख्तियार दिया है। लेकिन आप ये नहीं कह सकते मालिक ने कैसे कह दिया इसको पी सकते, ये नहीं कह सकते। इसलिए कि मालिक है वो, जब मालिक है और वो कह रहा है कि इसको तुम इस्तेमाल कर सकते हो तो इस्तेमाल करो या ना करो आपकी मर्जी, लेकिन मालिक के बारे में नहीं कह सकते कुछ ऐसा क्यों कहा। आप कौन होते हो उसे पूछने वाले? दूसरा सवाल, एक शेर को हमने पकड़ कर बांध दिया, शेर को पकड़ लिया बांधा हुआ है, अब उसके सामने अगर घास रख दे, जुल्म है कि रहम है? घास रखने पर जुल्म है कि रहम है? अरे जुल्म है, गोश रखना जरूरी है। गोश लाओ, कहां से लाओगे? जाहिर है कि उसके हमें गोश लाना ही है उसकी रजा, वरना ये जुल्म है ये। जी इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को दो किस्म के दांत दिए, ये पॉइंटेड होते, पॉइंटेड होते जिसे पता चलता है कि ये गोश्त खा सकता है, इंसान की फितरत में दाखिल है। इसमें दो दांत हैं। जानवर को देखो, आप जो गोश्त खाते हैं पॉइंटेड दांत हैं, और जो घास खाते हैं उनके दांत अलग होते हैं, पॉइंटेड नहीं होते। और इंसान के मुंह के अंदर दो किस्म के दांत हैं, इसका मतलब यह है कि वो गोश्त भी खा सकता है और घास भी खा सकता है, घास फूस भी खा सकता है, सब्जी खा सकता है, सारी चीजें खा सकता है। तो यह गोया फितरत है कि दोनों चीजें खाए, और इस वजह से दांत रखे गए कि इसके बदन को इन दोनों चीजों की जरूरत है, नहीं तो जरूरत लाजिम आएगा कि अल्लाह तबारक ने एक बेकार चीज पैदा कर दी है इंसान के बदन के अंदर, इंसान के मुंह के अंदर, या अल्लाह तबारक ताला के ऊपर इतराज होगा। तो वो आप शेर को बांध करके उसे घास नहीं खिला सकते, अगर बांध करके उसे घास खिलाएंगे गोश्त नहीं देंगे तो भी मोरा। अच्छा ये बताइए, एक शेर का पैदा करने वाला कौन? अल्लाह। जी अभी हमने साबित किया तमाम चीजों का पैदा करने वाला भाई हो, गीता से साबित किया मैंने। जी तमाम चीजों का पैदा करने, सांप को पैदा किया, बिल्ली को पैदा किया, बिल्ली के सामने घास रख दो खाएगी वो, तो चूहे चाहिए। अब आप ये कहेंगे बिल्ली को पैदा करने वाला जालिम है इसलिए कि उसने गोश्तखोर जानवर को पैदा कर दिया, बात कहां से कहा जाती है? तो एक जवाब तो ये है, और दूसरे ये के अकीदा यह है कि कोई आदमी इस जन्म में बुरा काम करता है तो अगले जन्म में बकरी हो जाता है, या इसी तरीके से गाय हो जाता है, या इसलिए बैल हो जाता है, या कोई और हो जाता है। अब बताइए ये अपने पाप की सजा भुगत रहे कि नहीं? अब इनको अगर काट कर खा लिया जाए तो रूह निकल गई ना, मुक्ति देने वाली बात हो गई। तो मुक्ति देना सही है या गलत है? सही है। तो इस तरीके से आप अगर अकली तजिया करें तो इससे पता चलेगा कि इस तरीके के एतराजात कि अल्लाह रहमान और रहीम है तो फिर वो जानवरों के जबह की इजाजत क्यों देता है, यह आपका मुसल्लमा है, आपका मुसल्लमा है। मैंने मंतिक पढ़ाते हुए कहा था कि ये सनात खम्स में से कयास है, कयास जदली, कयास जदली का मतलब ये होता है जो कजा या मकबूला और कयास कजा या मुसल्लमा से मरकब है। जैसे कहा जाए कि ज़बहुल हैवान कबीहुन, ये सो रहा है तो कुल कबीहिन वाजिब उत्तर, अध्यावसत को गिराने के बाद निकला ज़बहुल हैवान वाजिब उत्तर, ये आपका मुसल्लमा है, ये आप मानते हैं, हम नहीं मानते। जी तो ये आपका मुसल्लमा है, हम नहीं तस्लीम करते, अक्ल से आप साबित करें। इसी तरीके से आप किसी श्लोक से साबित करें, साबित नहीं होता। तो ये जवाब था उस सवाल का कि अल्लाह रहमान और रहीम है तो फिर वो तबाह करने की जरूरत है। लड़ाई का जहां तक मामला है, मैंने बताया कि इस्लाम तीन मौके के ऊपर लड़ाई की इजाजत देता है, बाकी नहीं।
वरना इस आयत करीमा का क्या मतलब होगा, ला यनहाकुमुल्लाहु अनिल लदीना लम युकातिलुकुम फिद्दीन वलम युखरिजुकुम मिन दियारिकुम अन तबर्रुहुम तुसिलिही, जो तुमसे लड़ते नहीं अल्लाह तुम्हें मना नहीं करता कि तुम उनके साथ हुसने सलूक करो इंसाफ करो। अगर मतलब होता जहां पाओ मारो ये गलत है, फिर इस आयत करीमा का क्या मतलब हो गया, आयत करीमा दूसरे से कॉन्ट्रडिक्शन वाली हो जाएगी, गलत है ये। गोया कि इस तरीके की बात जो लोग करते हैं उन्हें अरबी जबान नहीं आती और दूसरे कुरान हकीम का मुताला उन्होंने गहराई से नहीं किया हुआ। अब बताइए यहाँ जैसे बद्र में इस तरफ जो लोग खड़े हुए सामने जो मुकाबिल में खड़े हुए सब रिश्तेदार हैं, कोई चचा है, कोई भाई है, कोई बाप है, तो खड़ा हुआ ऐसे ही। आप देखे गीता का पहला जो श्लोक है उसके अंदर यही है कि पांडव के लड़के एक तरफ खड़े हुए हैं और सामने जो है धृतराष्ट्र के बेटे कौरव खड़े हुए हैं और अब ये बेचारा अंधा है कौन, धृतराष्ट्र, अब इसे दिखाई नहीं देता तो अपने रथबान अपने जो वजीर को बोलता है कि मुझे तो दिखाई नहीं देता, तुम मुझे बताओ इस कुरुक्षेत्र के अंदर, और कुरुक्षेत्र को क्या बोलता है, धर्म क्षेत्र बोलता है। चलिए पढ़ लेते हैं ये पहला श्लोक है, धर्मक्षेत्रे तलफुज का प्रोनाउंसिएशन बहुत मुश्किल है, अगर ग्रामर ना आता तो आदमी सही तलफुज नहीं कर सकता, अटकल ही करेगा वो। तो धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युयुत सवह मामका पांडवा शैव किम कुरवत संजय, संजय जो इसका रथबान है उससे दृष्टा कहते हैं कि जरा ये बताओ कि धर्म के क्षेत्र में और कुरुक्षेत्र में लड़ाई के, कुरुक्षेत्र को धर्म क्षेत्र बोलते हैं, यानी कहीं कहीं ऐसा होता कि लड़ाई धर्म बन जाती है, लड़ाई करना जरूरी है नहीं तो वो धर्म नहीं है, अधर्म हो जाता है, कहीं कहीं ना लड़ना ना जंग करना ये अधर्म बन जाता है, इसी वजह से तो आमने सामने खड़े हुए हैं। और बताया गया वो पूछते हैं कि मेरे और मेरे भाई पांडव के लड़कों के दरमियान क्या हुआ, किम कुरवत संजय, क्या क्या हुआ, क्या किया मेरे और पांडव के बेटों ने, क्या किया मुझे तो दिखाई नहीं देता। अच्छा अब अर्जुन ने क्या किया बेचारे ने, वो अपनी जो धनुष होती ना गांडीव उसको रख करके अपना तर्कश रख करके वो जा करके रथ के पीछे उपाविष्ट बैठ जाता है, वो मुझे नहीं लड़ना है। अब नहीं लड़ना, एक आदमी लड़ने के लिए तैयार नहीं है कि सामने सब रिश्तेदार हैं, भाई हैं, चचा हैं और वगैरह, उस्ताद भी मौजूद है द्रोणाचार्य जी से दोनों के लड़कों ने धनुष और ये लड़ने वाली चीजें सीखी, लड़ने का फन सीखा, कहते हैं मैं नहीं लड़ना। अब भाई एक आदमी नहीं लड़ना चाहता, अब आप क्यों उभार रहे हो उसको, है अब देखो कितना जबरदस्त उभारा है उन्होंने। पढ़ता हूँ श्लोक, अथ चेत्त्वमिमं धर्मं संग्रामं न करिष्यसि ततस्सु धर्मं कीर्तिं च हित्वा पापम अवाप्स्यसि। इतना मुश्किल है ये बात, कहते अथ माने बट लेकिन चेत माने अगर जी, अथ चेत्त्वमिमं इमं माने ये, अथ चेत्त्वमिमं धर्मं ये है धर्म के लायक, ऋत प्रत्यय, ऋत प्रत्यय धर्म युक्त, धर्म के लायक, धर्म जैसी, धर्म वाली इस संग्राम को, इस लड़ाई को अगर तू नहीं करेगा, अथ चेत्त्वमिमं धर्मं संग्रामं न करिष्यसि, अगर तू ये जंग नहीं करेगा तो ततस्त ये चेत के मुकाबले में तत आया, अगर तो मगर अगर के मुकाबले में तो स्वधर्मम, स्वधर्म अपना धर्म, धर्म और कीर्तिम, कीर्ति माने खैर, तो कीर्तिम खैर और कार्य नेक और इसी तरीके से अपना धर्म हित्वा छोड़कर कत्वा प्रत्यय पापम अवाप्स्यसि, तो गुनाह का मुक्ति होगा, पाप का मुक्ति होगा। देखिए ये अर्जुन को समझा रहे कि लड़ेगा नहीं तो पाप को प्राप्त होगा, अब देखिए एक आदमी नहीं लड़ रहा है उसको कृष्ण कह रहे हैं कि तू लड़ने के लिए तैयार हो जाने तो पाप को प्राप्त होगा। अब बताइए क्यों उभार रहे हैं, लड़ने के लिए क्यों उभार रहे हैं, इसलिए कि ये जंग ये जमीन के लिए जंग है, ठीक है हक है हमका आपके लिए जंग करते, लेकिन हमारे नबी ने जो लड़ाई लड़ी है वो अल्लाह के लिए लड़ी है, क्यों लड़ाई अपने नहीं लड़ी है,
ये लोग अपने घरों से निकाल दिए गए बिना वजह हक के, जबकि ये सिर्फ एक बात बोलते थे कि मेरा रब अल्लाह हमारा रब अल्लाह है, तो अल्लाह के लिए उन्होंने अपने घर छोड़ दिए और अल्लाह के लिए लड़ने के लिए खड़े। उन्हें दुनिया मतलूब नहीं है कि लड़ेंगे तो दुनिया मिलेगी, ये तो दुनिया के लिए लड़ रहे हैं, वो तो इसलिए लड़ रहे हैं अन यकूलु रब्बुनल्लाह, वो कहते हैं कि हमारा रब अल्लाह है। तो दोनों लड़ाइयों में फर्क है, अगर ये धर्म है तो अल्लाह के लिए लड़ना बदर के औला धर्म है, कैसे इतराज कर सकते। ये अथ चेत्त्वमिमं धर्मं संग्रामं न करिष्यसि ततस्सु धर्मं कीर्तिं च इत्ता पापम वाप्सेसि। इत्ता मैं छोड़ कर लौट कर। अच्छा, कहते हैं कि वो सिखों का खुदा अलग है, क्रिश्चियंस का अलग है, मुसलमानों का जो अल्लाह है वो अलग है। अच्छा, पारसियों का खुदा अलग है और हिंदुओं का भगवान ईश्वर वो अलग है। अच्छा, एक बात बताओ, ये चांद किसका है? मुसलमानों का है, हिंदुओं का है, ईसाइयों का किसका है? ये सूरज किसका है? अच्छा, अगर ऐसे होते कई सबके खुदा, जितने खुदा होते उतने सूरज होते उतने चांद होते। अच्छा, और इसी तरीके से सबकी फिंगरप्रिंट्स एक जैसी है, जबकि एक आदमी की पूरी कायनात में पूरी दुनिया में एक आदमी की फिंगरप्रिंट दूसरे फिंगरप्रिंट्स नहीं मिलती जी। साइन गलत हो सकती है, फिंगरप्रिंट सब लेते हैं, एक मर्तबा आपने गलती कर ली मारेंगे आ जाएगा, यही वही आती है। साइन गलत हो सकती है, फिंगरप्रिंट्स गलत नहीं होती। अगर बनाने वाले कई होते तो फिंगरप्रिंट्स अलग अलग होते, इसलिए कि हर एक की तकरीक जुदा जुदा होनी चाहिए। हर एक का दिमाग, हर एक खुदा का दिमाग अलग अलग होगा, अलग अलग तरीके से बनाएगा। हमने कभी नहीं देखा कि जरूरत पड़ी हम नारियल लेने के लिए नारियल के पेड़ के नीचे गए पपैया लटका हुआ है। हम नहीं देखते कि हम सेब लेने के लिए गए तो वहां पर अनार लटका हुआ है। ये कायनात की इंसानियत बताती है, कायनात के पीछे सिर्फ एक ही हस्ती है। और ये गीता भी कहती है, लॉ आइए पढ़ लेते। कहते हैं कि तमाम धर्मों को छोड़कर, श्लोक सर्व धर्मान परित्यज्य, तेज त्याग, ये पर जो है ये उपसर्ग है, तेज त्याग करके तेज, तो सर्व धर्मान परित्यज्य मामेकं शरणं रज, रज मींस टू गो टू प्रोसीड, तो तमाम रास्तों को छोड़कर मेरी शरण में, मेरे एक की शरण, मां मी कम, मेरी एक की शरण में आ जा। देखिए एक एक की शरण में आ जा, लौ एक कलम से मां, जैसे कुल औज रब्बिल पनाह में किसके आते, एक के, एक की पनाह में, मां मी कम शरणम रज, मेरी एक की शरण में आ जा। तो अगर तू मेरी शरण में आ गया तो मैं तेरे तमाम गुनाह को माफ करूंगा। अल्लाह, इसका मतलब यह है कि एक माबूद का तसव्वुर ये दीगर किताबों में भी मौजूद है। अच्छा चलिए, जैसे हम कहते हैं कि अल्लाह हमेशा से है, अल्लाह हमेशा रहेगा, वो अजन्मा है, लम यलिद वलम यूलद, ये तो बात यहां भी कही गई है। आइए चलिए पढ़ लेते हो, यो माम जमनादिम च वेत्ति लोक महेश्वरम असमूढ़ समर्थेषु सर्व पापी परमुचियते। तो बताया गया कि यो जो यह यो ये यम यो यान एन याभ्यम ये यस्मा याभ्यम ये यस्मा याभ्यम ये यस्य यो एशाम यस्मिन यो एशु, तो जो अल्लजी, तो यो माम जो मुझको अजम मानकर, अजम अजम का मतलब होता है जन्म नहीं हुआ जिसका, लम यलिद वलम यूलद, और अनाद, यो माम जमना दिमचा कि मैं आदि हूं अव्वल हूं, अव्वल का मतलब लई सकल विषय जिसके पहले कुछ ना हो, तो मैं अनादि हूं, आज मुझसे पहले कुछ नहीं है। तो जो आदमी मुझे ऐसा मानता है कि मेरी पैदाइश नहीं हुई है, मैं पैदा नहीं हुआ वो, और जो ये मानता है कि मैं अव्वल हूं। अच्छा, यो माम जमनादिम च वेत्ति, वेत्ति वित्ता विदंति वेत्सी वित्ता वित वेद्मी विद्वा विद्मा इतना मुश्किल है, तो वेत्ति प्रेजेंट इंडिफिनिट, तो जो मुझे
इस तरह मानता है कि मेरी पैदाइश नहीं हुई, इस तरह मानता है कि मैं हमेशा से हूं, इब्तिदा मुझसे पहले कोई नहीं है। तो वेद तिलोक महेश्वरम और इस कायनात का महा ईश समझता है कि मैंने अपनी कुदरत से बनाया है, महा माने बड़ा, ईश्वर ने कुदरत, तो गोया कि मैंने अपनी कुदरत से इस पूरे लोक को बनाया हुआ है। अगर यह अकीदा रखता है तो बताया गया यो माम जमनादिम च वेद तिलोक महेश्वरम असम्मूढ़, तो वो अकलमंद है, मूढ़ नहीं हो, ऐसा मूढ़ समर्थ येशु तमाम इंसान मर्त माने इंसान मर्त येशु, येशु कैसे होता है, येशु जब होता है ना तो वो जमा में आता, उनमें तस्मिन तयो तेषु, उसमें उन दोनों में उन सब में, जैसे सात होते तम तो तान तेन ताभ्यम ते तस्मत ताभ्यम ते तस्मत ताभ्यम ते तस तयो तेषाम तस्मिन तयो तेषु तेषु, उनमें समर्थ येशु, उन तमाम इंसानों में, उन तमाम इंसानों में समर्थ येशु, तमाम इंसानों में वो अकलमंद है, मैं उसके सारे पाप माफ कर दूंगा, सारे गुनाह माफ कर दूंगा। देखो यहाँ अजम है वो पैदा नहीं हुआ। अच्छा और एक पढ़ लेते अविनाशी, तू हम ये मानते हैं कि वो अविनाशी है, वो मरता नहीं, वो जी उसको कोई मार भी नहीं सकता, मरता नहीं वो, अविनाशी तू तत्विद्धि, उसे तू हमेशा रहने वाला समझ, अविनाशी है उसको कोई नाश नहीं कर सकता, अविनाशी तू तत्विद्धि एन सर्वमिदं ततम, एक तो मैं अविनाशी हूं, दूसरे मैंने कायनात को घेर रखा है, कायनात मोहात में मोहित हूं, कायनात मुझसे घिरी हुई है, मैं कायनात को घेरे हुए हूं, ततम हूं मैं, तो अविनाशी तु तत्विद्धि एन सर्वमिदं ततम विनाशम अव्ययस्य न कश्चित् कर्तुम् अर्हति, और उसके विनाश के कोई भी लायक नहीं है कि कोई उसके विनाश कर सके, ये उसको कोई मार नहीं सकता है, वही सबको मारता है, वही मुही है, वही मुमीत है, ये इस श्लोक से साबित हुआ। कैसे लोग अकीदा गलत रखते हैं तमाम श्लोकों की मौजूदगी में, किस तरीके से, कोई ताबील की गुंजाइश में, ग्रामर का स्टूडेंट हूं मुझे मालूम है कौन सा लफ्ज कैसे बना है, मुझे मालूम है उसका मूल धातु क्या है, उसकी ओरिजिन क्या है, कैसे ये लफ्ज बना है, खाली टीका नहीं देख रहा हूं, अनुवाद देख लूं या उसका टीका देख लूं, उसके शरह देख लूं, एक्सप्लेनेशन देखो, ग्रामर नस बोल रहा है ये मतलब है इसका। और आखिरी बात कह करके बात को खत्म करूं कि जो बातें इन किताबों में हैं, जिनको मजहबी किताब माना जाता है, मजहबी किताबें कहा जाता है, किसी किताब के अंदर ये नहीं है कि आप खामखा किसी के ऊपर जुल्म करें, रहम से हाथ धो ले जी। और किसी पंडित से मैंने कहते हुए सुना तो मुझे बड़ा अजीब लगा, मैंने हदीसों को देखा तो बेनी जो बोल रहा है तमाम चीजें हदीस में, कहते हैं कि लोगों से अगर कहो कि भाई कुरान सुनिए, लोगों के सामने अगर ये कहा जाए कि भाई इस्लाम की बातें मैं बताने के लिए आप सुन, अरे भाई मजहब की बातें छोड़ो, भाई इस्लाम की बातें छोड़ो, फिर क्या बात करें, इंसानियत की बात करो। अच्छा इंसानियत की बात, अब वो पंडित ने क्या कहा कि इंसानियत पांच चीजों को बोलते हैं, पांच चीजें अगर किसी के अंदर हैं तो इंसान है, कि पांच चीजें इंसानियत है, क्या काम अगर है तो इंसान नहीं है, काम क्रोध मत लोभ मोह, ये पांच चीजें। जब मैंने हदीस को तलाश करना शुरू किया तो एक हदीस नहीं, चलो एक एक हदीस पढ़ देता हूं, हदीस हदीस इस तरह وعن عبد الله رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يدخل الجنه من كان في قلبه مثقال ذره من كبر رواه مسلم في كتاب الايمان حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الایمان کے اندر لایا راوی حضرت عبد الله بن مسعود ہیں جب عبد الله بولا جائے مطلق عبد الله بن مسعود مراد ہوتے ہیں عبادلہ میں جی تو حضرت عبد الله بن مسعود فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ آدمی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا جس کے دل میں ذرہ برابر کبر ہو تکبر ہو دیکھو مد معنی کبر ہوتا ہے مد معنی کبر تکبر اگر تکبر ہو رائی کے برابر وہاں تو صرف مد کہہ دیا گیا یہاں حدیث کے اندر اس سے اوپر اٹھ کر کے بات کہی گئی کہ تم تکبر کی بات کرتے ہو ارے تکبر ذرہ برابر ہو تو جنت میں داخل نہیں ہو سکتا تو مد دیکھو تکبر جس کے اندر انسان ہے اچھا مد آ گیا اچھا کام کام کہتے ہیں خواہش کو دل جو چاہے کرو آج کہا جا رہا ہے نا تیرا دل جو چاہتا ہے وہ کر اچھا تو میرا دل یہ چاہ رہا کرنے کے لیے آپ کا دل یہ چاہ رہا کرنے کے لیے اچھا خواہشیں مختلف ہے ٹکراؤ رکھا ہے فساد رکھا ہے اور ان اللہ لا یحب الفساد تو دل کو اجازت دی جائے کہ جو کہے وہ کرو چلیے حدیث پڑھ لیتے وار عبداللہ ابن حدیث حدیث اس طرح وار عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المہلکات ثلاث ایجاب المرء بنفسه
وشح مطاع وهوى متبع رواه البزار في مسنده امام البزار رحمه الله مسند البزار کے اندر یہ روایت اسی طرح لایا ہے حضرت عبداللہ ابن عباس سے روایت صحیح ہے حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہلاک کرنے والی انسان کو تین چیزیں ہیں اگر تین چیزیں انسان میں آ جائیں آدمی ہلاک ہو جائے گا کیا ایجاب المرء بنفسہ اپنے آپ کو سب کچھ سمجھنا ایجاب المرء بنفسہ میں ہم چو دیگرے ریس میں ہی سب کچھ بولے تو ایجاب المرء اہنکار جس کو اہنکار وہ رامڑ اور رام کا جو واقعہ بیان کیا جاتا ہے میں نے اس کو پڑھتے وقت ٹائم نکال کر کے پڑھتا ہوں ویسے میرے پاس وقت نہیں رہتا تو ٹائم نکال کر کے بھی پڑھنا پڑتا ہے کہ یہ زبان جو میں نے سیکھی ہے الحمدللہ بڑے بڑے گرامرین ڈاکٹر رشی دیو بھاگوت ڈاکٹر بلرام شک عربی کا ماہر ہے سنسکرت کا پروفیسر ہے تو ہندوستان میں جیسا گرامرین شاید مشکل سے ملے اتنا بڑا گرامرین لا ہو پوری لگو سدھانت کو مجھے لگتا ہے اس کو یاد ہے کوئی ہمارے دوستوں میں سے ہوں اور ڈاکٹر رشی دیو بھاگوت یہ گروکل یونیورسٹی کے فاضل ہیں اور یہ گرامر کے اوپر پی ایچ ڈی ہیں جی یہ میرے دوستوں میں سے سب مجھے پانی سوتروں کے اندر یہ میری رہنمائی کرتے ہیں عجیب و غریب زبان ہے وہ جی تو ہمیں کیا کہہ رہا تھا تو ایجاب المرء بنفسہ ہی نے آپ کو سب کچھ سمجھنا ہلاک کر دینے والی چیز دوسرے یہ دل جو چاہے کرو دل جو چاہے کرو ایسا نہیں ہے آدمی ہلاک ہو جائے دوسرے وشح مطاع ایسی لالچ ایسا بخل جس کی اطاعت کی جی وہ ہوا متبع ایسی خواہش کہ آدمی اس کی اتباع میں لگ جائے دل جو کہہ رہا ہے کرتا جائے دیکھیے یہ ہلاک کرنے والی چیز ہے اس نے کہا نہیں کہ آدمی اگر اس طریقے سے لوبھ میں مبتلا ہو جائے یا کام کام کہتے کام کام اچھا ایک جگہ تو ایسا کہا گیا یہ شاستر مدس وت سرجا ورتتے کام کارتہ نہ سدھی مواپنوتی نہ سکھم نہ پرانگتیم جو آدمی شاستر کی آسمانی کتابوں کے ودھی کو قانون کو چھوڑ کر کے ورتتے کام کارتا کام کارت ہو جاتا ہے کام خواہش کے مطابق کام کرنے والا تو اسے سدھی پراپت نہیں ہوتی اسے جنت پراپت نہیں ہوتی اور نہ دنیا میں اس کو سکھ ملتا ہے نہ سکھم نہ پرانگتیم تو یہ تو گیتا میں بھی کہا گیا اور یہاں کہا گیا ہوا متبع ایسی خواہش جس کی اتباع کی جائے تو دیکھو ایک ہو گیا تکبر مد اور دوسرے ہو گیا کام دوسرے کرودھ آئیے پڑھ لیتے ہیں وہ حدیث اس طرح وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال ان رجلا قال للنبی صلی اللہ علیہ وسلم اوسنی قال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب رواہ البخاری فی کتاب الادب حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الادب کے اندر راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کہا کہ اللہ کے رسول کوئی وصیت کیجئے نصیحت کیجئے آپ نے بہت پیاری نصیحت فرمائی لا تغضب کرودھ مت کر کرودھ لا تغضب کرودھ مت کر اور پھر آپ نے اس کو کئی بار ریپیٹ فرمایا فردد مرارن مرتن مرتن نہیں مرارن کئی بار آپ نے فرمایا لا تغضب لا تغضب لا تغضب لا تغضب غصہ مت کر غصہ مت کر کرودھ مت کر کرودھ مت کر کرودھ مت کر اچھا ایک چیز آئی موہ لوبھ تو آ گیا لوبھ کیا آیا شحن متاع اچھا ایک چیز حب دنیا اس سلسلے میں آئیے حضرت صوبان کی روایت پیش کرتے ہیں روایت وان صوبان رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوشک الامم ان تداع علیکم کما تداع الاکلۃ اکل کی جمع اکلا جیسے طالب کی جمع طلبہ تو ان صوبان رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوشک الامم ان تداع علیکم تداع کی دلیل کیا ہے تفاعل یا متحرک معقول ہو یا کوئی حدیث بدل دیا تو یوشک الامم ان تداع علیکم کما تداع الاکلۃ الى قصعتها فقال قائل ومن قلۃ نحن یومئذ قال بل انتم یومئذ کثیر ولکنکم غصاء کغصاء السیل ولینزعن اللہ من صدور عدوکم المہابۃ منکم ولیقذفن فی قلوبکم البہنۃ فقال قائل یا رسول اللہ وما البہنۃ قال حب الدنیا وکراہیۃ الموت رواہ ابو داؤد فی کتاب الملاحم حضرت امام ابو داؤد رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے کتاب الملاحم میں یہ باتیں اس وجہ سے بھی رکھ رہا ہوں کہ طلبہ بھی بیٹھے ہیں طلبہ کو تمام زبانوں پر جہاں تک ہو سکے اتنی محنت کرے تمام زبانیں سیکھیں کسی ایک زبان کو سیکھ کر کے
जो है उस पर किफायत न कर लें और उसी पर मकसूर ना हो जाऊं। मैंने अपने दोस्त से, मेरा दोस्त अंग्रेज था, वो नैरोबी से थे, तो मैंने देखा कि हिदाया हम लोग पढ़ते थे तो मेरे बाजू में बैठता था, तो मैंने देखा कि लेफ्टी था वो, बाएं हाथ से लिखता था। तो शेख जो बोलते थे, तो मुल्ला हसन बिहारी, उनसे मैंने हिदाया पढ़ी, तो वो बाएं हाथ से इंग्लिश में लिखता था, यानी मौलाना जो बोल रहे थे उसको इंग्लिश में लिखता था। मुझे बड़ी हैरत, उस वक्त इंग्लिश इतनी मरवज नहीं थी, बस जो इंग्लिश बोलता तो उसको लोग बड़ी हैरत से देखते, इंग्लिश, तो लोगों को ताज्जुब होता था। तो मुझे भी बड़ा ताज्जुब है यार, सीखना चाहिए यार, वो क्या इंग्लिश लिखता है, वो बाएं हाथ से लिखता चला जा रहा है। तो मैं उसको तलाश करते गया अफ्रीकी मंजिल में, बाहर के लड़कों को उसी मंजिल में रखा गया। मैंने कहा यार एक गुजारिश है, बोल, अरे तुम तो मेरे क्लासमेट हो। मैंने कहा यस आई एम ऑफ कोर्स। तो कहा कि कुछ पढ़े हुए हो इंग्लिश वगैरह? मैंने कहा थोड़ी बहुत, मैंने अच्छी इंग्लिश पढ़ना चाहता हूँ। कहा कि मेरे पास वक्त नहीं है। मेरे पास वक्त नहीं, डायरेक्ट बोल दिया उसने, मेरे पास वक्त नहीं। तो मैंने कहा कि तुम्हारा अरबी ग्रामर ठीक नहीं, नाहो ठीक नहीं, तुम उसे नाहो पढ़ लो, तो मुझे इंग्लिश पढ़ा दो। कहा ठीक है यस आ जाओ। अब वो पढ़ाने लगा, छह महीने के बाद उसने पढ़ाया। अब वो 20th सेंचुरी डिक्शनरी प्रोफेसर, कौन है वो, उनकी किताब है वो, तो वो ला करके 60 मीनिंग रोज याद करने के लिए बोलता था। रटते रटते गला दुखने लगता था, 60 मीनिंग रोज का एवरेज याद करने के लिए। वो पूरी 20th सेंचुरी डिक्शनरी जो है मुझे याद हो गई थी, इतनी मेहनत करवाता था। और उसके बाद 6 महीने बाद उसने पीटर हीथ की एक नॉवल दी, द नाइट ट्रेन्स, उसने ला करके दी, और तलफ्फुज उसका पढ़ा गजब का, जैसे अंग्रेज लोग तलफ्फुज करते हैं। तो मुझे बड़ा, मैंने अपने साथी से सीखा है इंग्लिश। तो मैं इस वजह से कह रहा हूँ ताकि आप लोगों को इंस्पिरेशन मिले, इंस्पायर हूँ आप कि एक जबान पर इक्तफा न करें। आप बड़े लोगों को देखें, आप रोक रोक करके बाकायदा अंग्रेजों को दीन की बात बताते हैं, इंग्लिश के अंदर बताते हैं। उर्दू तो बहरहाल है, ठीक है, आप लोगों के दरमियान बयान कर सकते हैं, लेकिन अगर आप किसी स्कॉलर्स के अंजुमन में गए, कॉन्फ्रेंस में गए, तो आपके लिए जरूरी है कि जबान आपको आनी चाहिए और बेहतरीन तरीके से आनी चाहिए। जी, तो हजरत सौबान की रिवायत में है, वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि करीब है कि दुनिया की तमाम कौमें तुम्हारे ऊपर झपट पड़े, जैसे कि भूखा खाने के बर्तन के ऊपर टूट पड़ता है। तो किसी सवाल करने वाले सवाल किया कि अल्लाह के रसूल, क्या उस वक्त हमारी तादाद कम होगी? बोले नहीं, तुम्हारी तादाद कसीर होगी, लेकिन हकीकत क्या होगी? गुस्सा उनको सहले रवा में बह जाने वाले खसो काशा की तरह। देखो पानी जब बहता है तो उसमें तिनके कैसे बह जाते, तुम्हारी हकीकत ऐसी होगी, कितने तिनके होते बहते चले जाते सहले रवा में, तुम्हारी हकीकत इस तरह हो। और तुम्हारे दिलों से अल्लाह तबारक व तआला दुश्मन का खौफ निकाल देगा और तुम्हारे दिलों में उसके बदले वहन डाल देगा। पूछने वाले ने पूछा कि अल्लाह के रसूल वहन क्या होता है? आपने फरमाया हुब्बु दुनिया, लोभ, मोह, मोह, ये दुनिया की जो मोह है, जो है घर की मोह, दुकान की मोह, ये सारी चीजें आ जाएंगी, दुनिया नहीं छोड़ेगा आदमी। तो उस वक्त समझ लो कि तुम तबाह बर्बाद कर दिए गए। तो बड़ी हैरत ये सुन करके कि पांच चीजें जो उसने बताई, वो पांचों चीजें हदीस पाक में मौजूद है। जी, और बहुत सारे श्लोक को हमने देखा कि एक जगह कहा गया अहिंसा सत्यम क्रोधः त्याग शांतिरपैशुनम दया भूतेषु अलोलुप्तम मार्दवम हिरीरच फलम। कहता है के त्याग, तेजस, क्षमा, शौचम, आपके अंदर तेज होना चाहिए, कितनी अच्छी बात है। यानी आदमी का जाहिर कितना ही अच्छा हो, अगर बातिन तेज से मामूर नहीं है, रोशनी से मामूर है, बेकार आदमी हो। जी, तेज माने अंदरूनी जो रोशनी हो उसको तेज बोलते हैं। जी, जैसे कि श्लोक में कहा गया यदा दित्यगतम तेजः जगद भाषयते अखिलम यच्चंद्रमस यच्चागनौ तत्तेजो विद्धिमामकम। उदय, ये जो तमाम चीजों में तो तेज है, जो रोशनी है, ये सब मुझसे है, मेरी है, बोलता है मेरी है। अब बोलते हैं ये रोशनी खुदा है, ऐसा कैसे? मामकम बोला है, तो माय हैंडकरचीफ, तो जो मैं हूँ वो मेरी हैंडकरचीफ नहीं है, जो हैंडकरचीफ वो मैं नहीं हूँ, तो मामकम ये नूर मेरा है, ना कि मैं वही हूँ। कैसे कहते कण कण में भाई, कैसे तावील करते, कैसे वो तो तर्जुमा नस हम देख रहे ना, नस साथ नहीं देख रहे उनके तर्जुमे को, उनके अनुवाद। जी, तो तेज, क्षमा, माफ कर दीजिए, किसी से कोई गलती हो जाए क्षमा करना, तेज क्षमा, स्थिति शौचम, स्थिति का मतलब धैर्य, सब्र, सब्र की कितनी तावील, अल्लाह माफ सौदेनी, ठीक है, क्षमा, शौच, आप पाक रही है, शौचालय किसको बोलते हैं, आले, मैंने जगह, तो
शौच रिपाक तो तेज क्षमा धीति शौचम अद्रोह नातिमान अद्रोह आपके अंदर द्रोह ना हो यानी इंतकामी जज्बा ना हो द्रोह माने इंतकाम तो अद्रोह यानी आपके अंदर इंतकाम ना हो इंतकाम का जज्बा नातिमानिता अतिमान कहते गुरूर को तो अतिमानिता नातिमानिता यानी आपके अंदर गुरूर नहीं होना चाहिए और दया भूतेश वलो लुप्तम दया करना जरूरी है आप कितनी अच्छी अच्छी बातें कही गई है अब बताइए कहते मजहबी किताब है मजहबी किताब जो कह रही है आप उस पर अमल कीजिए ना मुसलमानों के यहाँ तो हदीसों के अंदर ये सारी चीज है कि जो किसी पर रहम नहीं करता अल्लाह उसके ऊपर रहम नहीं करता तो इसी तरीके से आपके यहाँ भी किताबों के अंदर वो चीज मौजूद है जब हया की तालीम वहां दया की तालीम वहां तेज की तालीम वहां यही तालीम यहाँ भी है फिर ये नफरतों के बीच कैसे बोई जा रही है ये मेरी समझ में नहीं आ रहा है लिहाजा मैं एक मशवरा दूंगा आप अपनी किताबें पढ़िए कुरान हकीम पर एतराज़ करने से पहले कुरान हकीम का मुताला कीजिए कोई भी आसमानी किताब बिला वजह किसी को कत्ल करने की इजाज़त नहीं देती और आप जो कहते हैं कि वक्त लोहम ऐसी वजह तुम जहाँ पाओ कत्ल करो खास कॉन्टेक्स्ट में खास काम एक खास जगह के लिए खास लोगों के लिए जिन्होंने अहद तोड़ दिया था अब अहद तो अहद तोड़ दिया लिहाजा इजाज़त हो गई कि जहाँ ये पाए इनको कत्ल कर दिया जाए अब इससे ये इस्तिलाल करना जहाँ कोई मुशरिक को पाए कत्ल कर दे एक कॉन्टेक्स्ट के बाद कॉन्टेक्स्ट से अलग हट करके बात कही जा रही तो एक बात थी बिखरी बिखरी कुछ चीजें आपके सामने पेश कर दी मैंने अल्लाह तबारक तआला हमें नेक अमल और अच्छी समझ की तौफीक अता फरमाए वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।